वेरी गुड मॉर्निंग टू यू ऑल. टुडे आई विल डिस्कस द टॉपिक दैट इज थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस. सो वी विल टेक द एडवांटेज ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस एंड अबाउट दोज एक्सिस वी विल टेक द मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड हाउ वी कैन टेक द एडवांटेजेज ऑफ परपेंडिकुलर रिलेशनशिप in among the axes. Those things will be proved on the behalf of perpendicular axis theorem. Now suppose that if any object is given over here and that object is located on the xyz three dimensional coordinate system, this is very obvious that the objects having some points on the x axis, on the points y-axis as well as on the points z-axis. Okay, now suppose that if the ixx and iyy are the moment of inertia of a plane section about two perpendicular axes meeting at point O. Suppose that if we consider the moment of inertia about xx axis is ixx and the moment of inertia about yy axis is iyy. So this moment of inertia is calculated when the reference axis is considered as x axis. This moment of inertia is calculated when the reference axis is y axis. Okay, now this is our desire that how we will find the moment of inertia about the z axis. Then by using perpendicular axis theorem we can find out the value of the moment of inertia about the zz axis. So let us be assume that the izz is the moment of inertia about zz axis. Okay, now see, and according to the perpendicular axis theorem, the sum of ixx and sum of, as well as iyy equal to izz. मतलब ऐसे क्वेश्चंस पे यहाँ पे, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लैमिना, स्मॉल लैमिना P कंसिडर करेंगे जिसकी एरिया क्या है, dA है. एरिया कितनी है, dA. If we consider a small lamina that is P and the area dA having coordinates along the x axis and y axis, OX as well as OY, and these two axes are mutually perpendicular to each other, so from the geometry of the figure, R square is equal to x square plus y square. This is very obvious and you can see from the figure. How you will find out the value of a small r? Actually, this is the hypotenuse of the right angle triangle. So how you will calculate it? It is the square root of the sum of the square of the x as well as y. So r square is equal to x square plus y square. So this is the value of r square. Okay, now what is the moment of inertia? Basically, moment of inertia is a double moment when you will consider as term area, then you have to take out the two times moment of the area about a particular axis. If that axis is x axis, then the moment of inertia is ixx is equal to dA into y square, and if the moment of inertia is to be considered as the y-axis around the y-axis, then iyy is equal to dA into x square, and the izz is equal to dA into r square. Now put the value of r square is equal to x square plus y square, and when you will open this small bracket, then you will get dAx square plus dAy square, and dAx square it becomes iyy, and the dAy square it becomes ixx. So finally, the perpendicular axis theorem got proved.
IZZ is equal to IXX plus IYY. अब हम देखते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी सर्कुलर सेक्शन का हम कैसे कैलकुलेट करते हैं. मोमेंट ऑफ इनर्शिया फॉर एनी सर्कुलर सेक्शन, सर्कुलर सेक्शन कोई मान लेते हैं स्मॉल आर रेडियस का कोई सर्कुलर सेक्शन है. ठीक, कंसीडर अ सर्कल ए बी सी डी ऑफ रेडियस स्मॉल आर विद सेंटर ओ एंड एक्स एक्स डैश एंड वाई वाई डैश आर द टू एक्सिस ऑफ रेफरेंस थ्रू ओ एज शोन इन फिगर. ओके, ड्यू टू द सिमेट्रिसिटी द एक्सिस ऑफ सिमेट्री विल पास थ्रू द ओरिजिन और द सेंटर ऑफ सर्कल. सो आफ्टर डैट कंसीडर एन एलिमेंट्री रिंग ऑफ रेडियस एक्स. तो हमने एक छोटा सा रिंग कंसीडर कर लिया स्मॉल एक्स रेडियस का और जिसकी थिकनेस क्या है डी एक्स. ओके, एरिया क्या हो जाएगा स्मॉलर रिंग का, डी एज इक्वल टू टू पाई एक्स डी एक्स. ठीक, ये हमको एरिया मिल गया. अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ रिंग निकालना है तो एरिया हमको पता है टू पाई एक्स डी एक्स. अगर इसको एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दे तो हमको क्या मिल जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमको मिल गया टू पाई एक्स क्यूब डी एक्स. ठीक, सर्कल की लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, जीरो टू आर. तो एक डेफिनेट इंटीग्रेशन का हम केस ले लेंगे, जीरो टू आर जो है इंटीग्रेट कर देंगे कौन सी वैल्यू को, टू पाई आर क्यूब इंटू डी एक्स, इसको इंटीग्रेट कर देंगे. ठीक, एंड द आफ्टर इंटीग्रेशन यू विल गेट द आई जेड जेड तो आई जेड जेड वैल्यू यहाँ पे आ गई. आफ्टर इंटीग्रेशन यू विल गेट एंड पुट द वैल्यू ऑफ अपर लिमिट एज वेल एज लोअर लिमिट, देन यू गॉट आई जेड जेड एज पाई बाई फोर पाई बाई 32 डी टू पावर 4. तो आई जेड जेड की वैल्यू क्या आ गई सर्कुलर सेक्शन के लिए, पाई डी टू पावर 4 अपॉन 32. ये आ गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी सर्कुलर क्रॉस सेक्शन के लिए. ठीक, अब ये आई जेड जेड की वैल्यू है. अब आई एक्स एक्स और आई वाई वाई कैसे होगा, क्योंकि हमको पता है ड्यू टू सिमेट्रिसिटी यहाँ पे क्या होगा सर्कुलर सेक्शन के लिए आई एक्स एक्स और आई वाई वाई क्या होगा, बराबर होगा. ठीक, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम ये कहता है कि आई एक्स एक्स प्लस आई वाई वाई ये किसके बराबर होगा आई जेड जेड में. ठीक है, यहाँ पे आई एक्स एक्स और आई वाई बराबर है तो हमको आई जेड जेड का जस्ट हाफ जो होगा वही क्या हो जाएगा आई एक्स एक्स इक्वल टू आई वाई वाई. ओके, नाउ द नेक्स्ट, नाउ द क्वेश्चन बेस्ड ऑन द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ सर्कुलर सेक्शन. सपोज डेट एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन में सर्कुलर सेक्शन का जो डायमीटर दिया हुआ है 50 mm दिया हुआ है. कितना दिया है 50 mm, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है एक एक्सिस के अबाउट, एक्सिस किधर से होकर जाता है सेंटर से होकर जाता है. ठीक है, और उस सर्कल का जो डायमीटर कितना दिया है 50 mm दिया है. तो हमको ये पता है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है एक्स एक्सिस के अबाउट आपको निकालना है, तो उसका फार्मूला क्या होगा पाई बाई 64 इंटू डी टू पावर 4. यही तो फार्मूला ड्राइव कियो, ये फार्मूला ड्राइव कियो, और इस क्वेश्चन में 50 mm दिया हुआ है तो डी की वैल्यू रख दो. तो डी की वैल्यू जब हम रखेंगे तो पाई बाई 64 इंटू 50 टू पावर 4 इज इक्वल टू 307 इंटू 10 टू पावर 3 mm टू पावर 4. तो 307 इंटू 10 टू पावर 3 mm टू पावर 4 ये आ गया आंसर. ठीक, अब देखते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ हॉलो सर्कुलर सेक्शन के लिए. हॉलो सर्कुलर सेक्शन के लिए तो मान लेते हैं जो हॉलो सर्कुलर सेक्शन की हम बात कर रहे हैं तो एक उसमें स्मॉलर डायमीटर का
जो सर्कुलर सेक्शन है स्मॉल डी, और लार्जर सर्कुलर सेक्शन का जो डायमीटर है वो कैपिटल डी है। ठीक, तो कैपिटल डी और स्मॉल डी। नाउ कंसीडर अ हॉलो सर्कुलर सेक्शन एज शोन इन फिगर। नाउ होल मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज रिक्वायर्ड टू फाउंड आउट। कैपिटल डी इज इक्वल टू द डायमीटर ऑफ द मेन सर्कल एंड स्मॉल डी इज द डायमीटर ऑफ कटआउट सर्कल। नाउ द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ सर्कल सर्कुलर सेक्शन अबाउट एक्स एक्सिस क्या हो जाएगा, पाई बाई 64 डी टू पावर 4। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द कटआउट सर्कल क्या हो जाएगा एक्स एक्सिस के रेस्पेक्ट में, पाई बाई 64 इंटू स्मॉल डी टू पावर 4। अब हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ हॉलो सर्कुलर सेक्शन निकालना है, कैसे निकलेगा, बड़े वाले का मोमेंट ऑफ इनर्शिया और छोटे वाले मोमेंट ऑफ इनर्शिया दोनों को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको फाइनली क्या मिल जाएगा फार्मूला, पाई बाई 64 इंटू कैपिटल डी टू पावर 4 माइनस स्मॉल डी टू पावर 4, ये मिल गया हॉलो के लिए। ठीक, अब पाई बाई 4 डी टू पावर 4 माइनस स्मॉल डी टू पावर 4 अपन 64, ये तो हमको फार्मूला मिल गया। अब न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल में एक हॉलो सर्कुलर सेक्शन है जिसका एक्सटर्नल डायमीटर 80 mm है। ठीक, और इंटरनल डायमीटर कितना है, 60 mm। तो एक्सटर्नल डायमीटर 80 mm है, ठीक है 80 mm, और इंटरनल डायमीटर कितना है 60 mm। ठीक, ये दो वैल्यूज तुमको दी हुई है, दो वैल्यू दी हुई है। अब इस केस में हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो सीधे या फिर फार्मूला लगा दीजिए, पाई बाई 4 पाई बाई 64 कैपिटल डी टू पावर 4 माइनस स्मॉल डी टू पावर 4। तो कैपिटल डी की वैल्यू कितनी है 80 और स्मॉल डी की वैल्यू 60, तो 80 टू पावर 4 माइनस 60 टू पावर 4, ये वैल्यू पुट करोगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगी मोमेंट ऑफ इनर्शिया की हॉलो सर्कुलर सेक्शन के लिए, 1374 × 10³। 1374 × 10³ यूनिट क्या हो जाएगा, mm^2। ठीक, नेक्स्ट टॉपिक इज थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस थ्योरम। अब जैसे हम परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम में क्या बात की है कि जब एक्सिस परपेंडिकुलर रहती थी तो उसका एडवांटेज लेके हम दो एक्सिस के अबाउट अगर हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता होता था तो तीसरी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम कैलकुलेट कर लेते थे। कैसे कि तीसरी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है बाकी दो एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया के सम के बराबर होता है। तो वहाँ से हम क्या निकाल लेते थे, कोई भी दो एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमको पता होता तो तीसरे एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम कैलकुलेट कर लेते थे। वो बात रही परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम की। अब मान लो कि एक ऐसे एक्सिस के अबाउट हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है जो कि किसी एक ऐसे एक्सिस के पैरेलल है या किसी एक ऐसे लाइन के पैरेलल है जिसके अबाउट हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, तो उस केस में हम पैरेलल लाइन या पैरेलल एक्सिस थ्योरम का यूज़ करके हम उस नए वाले एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक, और यहाँ पे हम बात किसकी कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात कर रहे हैं। ठीक है, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस थ्योरम। अकॉर्डिंग टू द थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस थ्योरम इट स्टेट्स इफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ प्लेन एरिया अबाउट एन एक्सिस थ्रू इट्स सेंटर ऑफ ग्रेविटी इज डिनोटेड बाय IG। ठीक है, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस, अकॉर्डिंग टू द थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस अगर हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी प्लेन एरिया का एक एक्सिस के अबाउट जो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी से होते हुए जा रहा है मान लेते IG है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द एरिया किसी दूसरे एक्सिस के अबाउट, किसी दूसरा एक्सिस मान लो AB है उसके अबाउट निकालना है और वो पैरेलल है किसके, उस एक्सिस के जो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी से होके जा रहा था और दोनों के बीच का डिस्टेंस स्मॉल h है, तो इस केस में आप जो रिलेशन पाएंगे
एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट दैट लाइन विच इज पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ प्लेन एज वेल एज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट दैट एक्सिस विच इज पैरेलल टू दैट लाइन. तो जो रिलेशन पाएंगे आप वो क्या होगा, आई ए बी इज इक्वल टू आई जी प्लस ए एच स्क्वायर. तो आई ए बी क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ एरिया अबाउट एन एक्सिस ए बी. आई जी क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द एरिया अबाउट इट सेंटर ऑफ ग्रेविटी. स्मॉल ए क्या है, एरिया ऑफ सेक्शन. स्मॉल एच क्या है, डिस्टेंस इन बिटवीन सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ द सेक्शन एंड द एक्सिस ए बी. ओके, इज इट क्लियर. तो अब हम क्या करते हैं, एक सर्कल लेते हैं, उस सर्कल पे एक स्मॉल एरिया कंसिडर कर लेते हैं. ठीक है, उस स्मॉल एरिया का जो डिस्टेंस उस रेफरेंस लाइन से जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से होकर जा रहा है उससे कितना है, स्मॉल वाई है. ठीक, और एक नई लाइन ए बी है जो कि उस एक्स से जो कि जी से जा रहा है उससे डिस्टेंस कितनी है, स्मॉल एच है. ठीक है, इतना सब हम रिज्यूम कर लेते हैं. क्योंकि हमको पैरेलल एक्सिस थ्योरम प्रूफ करना है तो हमको एक पैरेलल लाइन को लेना पड़ेगा. ठीक है, तो कंसीडर कर लो डेल्टा ए इज इक्वल टू एरिया ऑफ द स्ट्रिप. स्मॉल वाई इज द डिस्टेंस ऑफ द स्ट्रिप फ्रॉम द सेंटर ऑफ ग्रेविटी सेक्शन एंड स्मॉल एच द डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर ऑफ ग्रेविटी एंड द सेक्शन एंड द एक्सिस ए बी. ओके, वी नो डैट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द होल सेक्शन अबाउट द एक्सिस पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ द सेक्शन इक्वल टू डेल ए इंटू वाई स्क्वायर. ठीक, ये हो गया. अब सेंटर मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ ग्रेविटी आई जी इज इक्वल टू सिग्मा ऑफ डेल ए इंटू वाई स्क्वायर भी हो जाएगा. ठीक है, ये तो रहा कि आपको उस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है जो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी से होके जा रहा है. ठीक है, अब उस एक्सिस के अबाउट जिस जो नया एक्सिस है और उसकी डिस्टेंस इस एक्सिस से कितनी डिस्टेंस है, वाई डिस्टेंस है, एस डिस्टेंस है. तो उसका एरिया ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकलेगा, यहाँ पर वाई की जगह एच प्लस वाई रख देंगे, इसको ओपन करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, ए एच स्क्वायर प्लस आई जी प्लस जीरो. तो हमको जो पैरेलल एक्सिस थ्योरम से हमको फाइंड आउट हुआ वो क्या हुआ, आई ए बी इज इक्वल टू ए एच स्क्वायर प्लस आई जी. ठीक है, ये हमको पैरेलल एक्सिस थ्योरम में रिलेशन हमको मिल गया. अब इसका एडवांटेज लेके इसका यूज़ करके हम कई सारे क्वेश्चंस लगा सकते हैं. ठीक, सपोज़ दैट आपको कैलकुलेट करना है, आपको फार्मूला डराइव करना है, न्यूमेरिकल करना है एक ट्रायंगुलर सेक्शन का. ट्रायंगुलर सेक्शन उसका कुछ ना कुछ बेस होगा, उसकी ना कुछ ना कुछ हाइट होगी. तो हम क्या करते हैं, एक ट्रायंगल ड्रा करते हैं. वो ट्रायंगल क्या है, ए बी सी. इस ट्रायंगल का कुछ ना कुछ बेस होगा, तो मान लेते हैं स्मॉल बी बेस है और स्मॉल एच हाइट है. ठीक, अब हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है तो एक पी क्यू एलिमेंटल एरिया हम कंसीडर कर लेते हैं. ठीक, इसकी लेंथ कितनी है डी एक्स और इसकी वर्टेक्स से डिस्टेंस कितनी है स्मॉल एक्स.
इतना चीज़ कंसिडर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे तुम देख रहे हो एक छोटा सा ट्रायंगल ये और एक बड़ा सा ट्रायंगल ये वाला, ये वन और ये टू बड़ा सा ट्रायंगल, ये दोनों सिमिलर हैं। सिमिलर ट्रायंगल में प्रॉपर्टी होती है कि दोनों साइड का रेशियो जो है वो रिस्पेक्टिव हाइट के रेशियो के क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ से हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ से हमको पी क्यू इज इक्वल टू बी एक्स अपॉन एच मिल जाएगा, ठीक। वी नो दैट द एरिया ऑफ स्ट्रिप पी क्यू इज इक्वल टू बी एक्स अपॉन एच इंटू डी एक्स, ये हमको एरिया ऑफ द स्ट्रिप मिल गया। अब एरिया ऑफ द स्ट्रिप मिल गया, अब एरिया को डिस्टेंस के स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दे तो हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाएगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बी एक्स अपॉन एच इंटू डी एक्स टू एच माइनस एक्स का होल स्क्वायर, एंड आफ्टर द कैलकुलेशन यू विल गेट बी एक्स अपॉन एच इज इक्वल टू एच माइनस एक्स का होल स्क्वायर इंटू डी एक्स। नाउ अब स्ट्रिप बी सी का तो तुमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लिया, क्या निकला बी एक्स अपॉन एच इंटू एच माइनस एक्स का होल स्क्वायर इंटू डी एक्स। अब बी सी का पूरे ऑब्जेक्ट का निकालना है, तो हमको पता है कि ट्राइंगल सेक्शन जो है कहाँ तक कितने हाइट तक है, वो एच हाइट तक है। तो जीरो टू एच अगर इंटीग्रेट कर दे इस वाले टर्म को, जीरो टू एच डेफिनेट इंटीग्रेशन लगा दे, तो हमको कैलकुलेशन करने के बाद क्या मिलेगा, सबसे पहले तो बी एक्स अपन एच इंटू एच माइनस एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, ये स्क्वायर होल स्क्वायर को ओपन करेंगे, एच स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर माइनस टू एच एच एक्स इसको खोलेंगे तो फिर क्या मिलेगा, एक्स एच स्क्वायर प्लस एक्स क्यूब माइनस टू एच एक्स स्क्वायर। एंड आफ्टर दीज कैलकुलेशंस इसमें आपको ये एक्सप्रेशन मिलेगा, इसमें एक बार अपर लिमिट एच लगाएंगे फिर लोअर लिमिट जीरो, तो आपको क्या मिल जाएगा बी एच क्यूब बाई 12। तो बी सी एक्सिस के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट आपको फार्मूला मिल गया बी एच क्यूब बाई 12, ठीक। अब आपको पता है कि डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ ग्रेविटी एंड ट्रायंगुलर सेक्शन एंड द बेस डी क्या होता है, एच बाई 3 के बराबर होता है। तो आई जी की वैल्यू बी सी माइनस ए डी स्क्वायर, यहाँ से क्या आई जी की वैल्यू मिल जाएगा बी एच क्यूब बाई 36। आई जी की वैल्यू बी एच क्यूब बाई 36 और आई बी सी की वैल्यू बी एच क्यूब बाई 12 आ गई। ओके यहाँ से आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट बात पता चली, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ सेक्शन अबाउट एन एक्सिस थ्रू इट्स वर्टिसेस एंड पैरेलल टू द बेस, तो क्या वैल्यू हो जाएगी, आई जी प्लस ए डी स्क्वायर, आई जी की वैल्यू बी एच क्यूब बाई 36 और यहाँ से ए और डी स्क्वायर, ए की वैल्यू और डी की वैल्यू रख देंगे ये, ठीक। आफ्टर दीज कैलकुलेशंस यू गेट बी एच क्यूब बाई 4, इस केस में बी एच क्यूब बाई 4 हो जाएगा, ठीक है। अब एक न्यूमेरिकल देखते हैं, यहाँ पे न्यूमेरिकल देखिए, एन आइसोसेलस ट्राइंगुलर सेक्शन ए बी सी हैज बेस विड्थ 80 mm एंड हाइट 60 mm, नाउ कैलकुलेट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सेक्शन अबाउट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ सेक्शन एंड द बेस बी सी। ओके नाउ व्हाट आर द वैल्यूज, व्हाट आर दोज वैल्यूज हु आर गिवन ओवर हियर, दैट इज द बेस विड्थ बी इज गिवन ओवर हियर दैट इज 80 mm एज वेल एज हाइट फॉर द आइसोसेलस ट्राइंगल इज 60 mm। सो दीज टू वैल्यूज आर गिवन ओवर हियर, बेस बी दिया हुआ है 80 mm और एच दिया है कितना 60 mm, ठीक। नाउ बिकॉज वी नो डैट द फार्मूला फॉर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ट्राइंगुलर सेक्शन अबाउट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी दैट इज द बी एच क्यूब बाई 36, नाउ पुट एच इज इक्वल टू 60, देन बी एच क्यूब बाई 36 इट बिकम्स 480 × 10⁻³ mm³। ओके नाउ वी ऑल्सो नो डैट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ट्राइंगुलर सेक्शन अबाउट द बेस बी सी, बेस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फार्मूला क्या होता है बी एच क्यूब बाई 12। इसका मतलब जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अबाउट फार्मूला होता है वो क्या हमको याद करना होगा, बी एच क्यूब बाई 36
और बेस क्या हुआ, बी एस क्यूब बाई 12, तो वैल्यू रख दो तो क्या हो जाएगा 14 × 10³ mm टू पावर, और ये वैल्यू आ गई। ठीक, अब हालो ट्राइंगुलर सेक्शन, एक हालो ट्राइंगुलर सेक्शन है 7.9, फिगर नंबर ये दिया हुआ है, जिसकी हाइट दी हुई है 100 mm और सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या जो यहाँ पर बीच का डिस्टेंस दिया 60 mm, बेस कितना छोटे वाले ट्राइंगल का 120, बड़े वाले का 180 mm। ठीक है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। देखो सबसे पहले हमको ये फार्मूला पता है कि आई बी सी का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, बी एच क्यूब बाई 12 होता है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि जो बड़े वाले का बेस है वो बी है और छोटे वाले का, बड़े वाले का हाइट क्या है, एच है, छोटे वाले का बेस स्मॉल बी है और छोटे वाले का हाइट स्मॉल एच है। ठीक, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बी एच क्यूब बाई 12 होता है, तो दोनों का डिफरेंस निकाल लो तो हॉलो वाले का हमको मिल जाएगा, मतलब इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमको कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक, तो बी एच क्यूब बाई 12 बड़े वाले का और बी एच क्यूब बाई 12 छोटे वाले का, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो तो जो वैल्यू आएगी 12.84 × 10⁶ mm टू पावर 4। तो इन दिस वे वी हैव लर्नड अबाउट द परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम एज वेल एज पैरेलल एक्सिस थ्योरम्स एंड हाउ दीज थ्योरम्स आर टू बी प्रूव, इट हैज़ बीन ऑलरेडी डिस्कस्ड इन दिस सेक्शंस इन दिस सेशन and already discuss with the problems related to the moment of inertia about the about that axis which is passing through the origin or the another axis which is parallel to the that axis. It means ki we have used the perpendicular axis theorem as well as parallel axis theorem both, circular section ke liye bhi, hollow circular section ke liye, triangular section ke liye, hollow triangular section ke liye humne kya kiya, moment of inertia ko calculate kiya। ठीक है, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेमी सर्कल सेक्शन की बात करते हैं। नाउ इफ़ यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सेमी सर्कुलर सेक्शन अबाउट एनी एक्सिस, इट मींस इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द सेमी सर्कल, इट मींस कि दैट हैविंग द एरिया विल बी इक्वल टू द हाफ ऑफ द एरिया ऑफ द सर्कल, इट मींस पाई आर स्क्वायर बाई 2। सो कंसीडर अ सेमी सर्कुलर सेक्शन ए बी सी हुज मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज रिक्वायर्ड टू बी फाइंड आउट एज शोन इन फिगर एंड द स्मॉल आर इज द रेडियस ऑफ द सेमी सर्कल। नाउ ऑलरेडी वी नो डैट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सेमी सर्कल सेक्शन अबाउट बेस ए सी इज इक्वल टू द हाफ ऑफ द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सर्कुलर सेक्शन, बिकॉज इट इज़ वेरी ऑब्वियस बिकॉज द एरिया ऑफ द सेमी सर्कल इज जस्ट हाफ ऑफ द एरिया ऑफ द सर्कल। ओके, बिकॉज द 50% रीजन ऑफ द सर्कल इज नोन एज द सेमी सर्कल ऑफ दैट फुल सर्कल, सो द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इट विल बी जस्ट हाफ ऑफ द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इन केस ऑफ सर्कल। सो ऑलरेडी यू नो डैट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सर्कल इज पाई डी टू पावर 4/64, सो इट बिकम्स हाफ एंड द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द आई अबाउट द एक्सिस ए सी and because of the symmetricity the reference axis will go through the origin or the center of the semicircle, so pi d to power 4/64 it becomes half, so this is the value of moment of inertia of the semicircle section, that is the 0.393 r to power 4, 0.393 r to power 4, it is the formula for the moment of inertia of semicircle। Now the area it becomes half pi r square into pi r square by 2. Now how you will calculate further the value of the moment of inertia about that axis which is passing through the center of gravity, so it can be calculated with the help of parallel axis theorems. Already you know that in case of semicircle the height of that point where the center of gravity exists, that is the h is equal to 4r/3π, this value. Now put this value into this relation, and after putting this value you will get the value of ig is equal to 0.11 r4. Now you have two values, first one is isc is equal to 0.393 r4, as well as another value of the ig is 0.11 r4. I think this should be very clear to you. Now you have to note down, I think you should note down
the moment of inertia about y axis will be the same as the about the AC, that is 0.393 R4. Now the next question is, determine the moment of inertia of semicircle section of 100 diamond diameter and its center of gravity and parallel to the x-axis as well as y-y axis. So एक सेमी सर्कल सेक्शन है, ठीक है, सेमी सर्कल सेक्शन, उसके लिए कुछ वैल्यू दी हुई है, डायमीटर ऑफ सेक्शन स्मॉल डी 100 mm, रेडियस क्या हो जाएगा 50 mm हो जाएगा, ठीक है। तो आई एक्स एक्स का फार्मूला सीधे लगा दो, 0.11 r^4, r की वैल्यू यहाँ पे 50 रख दो, तो हमें आई एक्स एक्स मिल जाएगा 687.5 × 10⁻³ mm³। नेक्स्ट वन इज आई वाई वाई इज इक्वल टू 0.393 r^4, आर की वैल्यू 50 रख दी, तो तुम्हें आई वाई वाई क्या मिल गया, 2456 × 10⁻³ mm⁴। ये सिंपली सिंपल कैलकुलेशन था। अब एक क्वेश्चन मान लो, हाँ लो, सेमी सर्कल सर्कल सर्कुलर सेक्शन है जिसका स्मॉलर डायमीटर 120 और लार्जर डायमीटर 200 mm है, ठीक है, कैपिटल डी 200 और स्मॉल डी 120। तो इस केस में आई ए भी कैलकुलेट करना, तो सीधे डिफरेंस आर और स्मॉल आर का कर दो और 0.393 से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगी 3.4 × 10⁻⁶ mm², एक्सिस ए बी से होकर जाएगी, ठीक है, बेस से। दीज आर द एक्सरसाइजेस, वी विल फर्दर डिस्कस इन द अपकमिंग लेक्चर्स। सो अब बात करते हैं कि भाई कॉम्पोजिट सेक्शंस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है, तो कॉम्पोजिट सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जब कैलकुलेट करना है तो इसका मतलब उसमें रेक्टेंगल भी हो सकते हैं, सर्कल भी हो सकते हैं, कोन भी हो सकता है, उसमें कई सारे शेप आ सकते हैं, ठीक है, तो जैसे पैरेलल एक्सिस थ्योरम यहाँ पे देखो लग रहा है, तो ऐसे कई सारे शेप वहाँ पे आ सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन हम अपकमिंग सेशंस में हम डिस्कस करेंगे, ओके। या तो देख ही लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, अब मान लो कि आपको ए बी सी डी ई कोई एरिया है यहाँ पे, इसका आपको कोई सेक्शन है एल सेक्शन, इसका आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है, तो कोई ना कोई आप रेफरेंस एक्सिस मानोगे, तो एक रेफरेंस एक्सिस यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, इसको रेफरेंस एक्सिस मान लो और एक यहाँ पे मान लो, ठीक है, अब इसके अबाउट हमको एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है, वैल्यूज दी हुई है, कितने रीजन है यहाँ पे, एक ये 1-1 रीजन हो गया और एक 2-2 रीजन हो गया, ठीक है, 1-1 रीजन 2-2 रीजन, तो 1-1 का कुछ ना कुछ मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, 2-2 का कुछ ना कुछ मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, तो सबसे पहले हम 1-1 के लिए चलते हैं, 1-1 वाला रेक्टेंगल के लिए BD³/12 से हमने उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाला है अबाउट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ये हो गया 640 × 10⁻³ mm², और उसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है 1-1 रीजन वाले का कहाँ पे लाई करेगा, 100 × 40/2, कहाँ पे लाई करेगा भाई, 100 × 100 + 40/2, 100 + 40/2, ठीक है, तो ये H1 हो गया, इसमें वैल्यू रख दीजिए, आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाएगा क्योंकि एक्सिस के अबाउट। अब रीजन 2 के लिए देखते हैं, इस वाले रीजन के लिए, ठीक है, पैरेलल एक्सिस थ्योरम यहाँ पे लिखी हुई है, अब IG2 निकाल लेते हैं, BD³/12 से ही निकाल लेंगे, तो ये हमको वैल्यू मिल जाएगी, H2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 100 + 240/2, 227 मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सेक्शन 2 क्या हो जाएगा, IG2 + A2H2², ठीक, तो ये हमको वैल्यू मिल गई। अब हमको IKK दोनों सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है, तो IG1 हमको कैलकुलेट हो गया, ये IG2 हमको कैलकुलेट हो गया, ये दोनों को ऐड कर लो, टोटल L सेक्शन का हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर लेंगे, फाइनली L सेक्शन का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया वो कितना आया, 580.48 × 10⁻⁶ mm², ओके। आई थिंक दिस लेक्चर शुड बी वेरी क्लियर टू यू, एंड ऑन द बिहाफ ऑफ दिस लेक्चर्स वी कैन सॉल्व द वेरियस प्रॉब्लम्स related to the moment of inertia, okay, thank you.